Good morning students, welcome to our YouTube channel. In this video you are going to learn 9th standard geography 3rd chapter exogenetic process part 1st. So if you have not watched the earlier 2nd chapter video or agar aapne 2nd chapter nahi padha hoga to is video ke end hote hi at the end of this video you will get the link of the 2nd chapter endogenetic movement. You should watch that, then it will definitely clear your concept about this second and this geographical, physical geography, etc. So in this chapter you are going to learn about the landforms. What are the landforms, types of landforms, weathering, what is weathering, types of weathering, erosion. So watch this video till the end, then each and every concept will be definitely clear after watching this video. So what is landforms? Landform is a feature on the earth's surface that is a part of terrain. Terrain matlab any region on the planet earth. Is a feature on the earth's surface that is a part of terrain. Mountain, hills, plateaus, plains are the four major types of landforms. Minor landforms include the birds, canyons, valleys and basins. Right? So landforms generally divided into, there are the three types of landforms. Primary, secondary and tertiary, right? In the second chapter, इससे पहले का जो chapter था endogenetic movement, in that chapter you learn that how the endogenetic movement occurs, earthquake, volcanoes, etc. And in that chapter you learn about how due to internal movement of earth, like lot of continents and mountains build on the earth surface. ये जो हमारे continent है and mountains है, they build due to the internal movement of the earth. So iske as a result this primary and secondary landforms form. Primary landform means our continent. There are 7 continents in the world, right? We know. And secondary landforms include the mountains. And you learn that in the second chapter, block mountain or fold mountain, etc. And now in this chapter you are going to learn that about the So in this chapter you will learn more about the exogenetic process. यानी कि पिछले chapter में, second chapter में आपने सीखा क्या? Internal movement से below the crust, due to the internal movement of earth, what happened? The primary and secondary landform form. So in this chapter you will learn due to the external movement. अब external movement on the earth surface, ये किसकी वजह से हो रहा है? Due to solar energy, gravitational force, etc. की वजह से हो रहा है. तो टर्शरी लैंडफॉर्म बनता है, लाइक डेल्टास, वैली, यू शेप्ड वैलीज, रिफ्ट वैलीज एक्सेट्रा. सो यू कैन सी दैट दिस 7 कॉन्टिनेंट्स एंड माउंटेन्स, दिस इज द प्राइमरी एंड सेकेंडरी लैंडफॉर्म्स मेड थ्रू द इंटरनल मूवमेंट ऑफ द अर्थ, व्हाइल द कैनियंस, वी शेप्ड वैलीज, डेल्टास आर फॉर्म ड्यू टू द एक्सटर्नल मूवमेंट ऑफ द अर्थ. यू सी दिस माउंटेन्स, इट इज बिल्ट थ्रू द इंटरनल मूवमेंट ऑफ द अर्थ. कॉन्टिनेंट मेड थ्रू द इंटरनल मूवमेंट ऑफ द अर्थ, व्हाइल दिस valleys, you can see this is a V-shaped valleys and this is a U-shaped valleys made through the external movement of the earth. Ab external movement matlab those force acting on the earth surface, they form this. Like it's the map of India, you can see yahan pe dekho Sundarban likha hai east mein yahan pe mount of the Gangas, kyunki sari jo hamari Himalayan rivers hai wo sab Bay of Bengal mein flow ho rahi hai, wo apne sath Himalaya se mud, so सैंड्स वगैरह लेके आ रही है, लोडेड मटेरियल लेके आती है और एट द माउथ बे ऑफ बंगाल में मिलने से पहले यहाँ पे सब लोड्स जमा हो जाते हैं. तो क्या हो गया, बहुत बड़ा एरिया बन गया. इसको कहते हैं सुंदरबन नेशनल पार्क, जिसको ये दुनिया का, इट इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट डेल्टा इन द वर्ल्ड एंड फॉर्चुनेटली इट लाइज इन इंडिया. खुशकिस्मती से ये इंडिया में ही है, दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा जिसको कहते हैं सुंदरबन डेल्टा. डेल्टा इज अ, यू कैन अंडरस्टैंड, डेल्टा इज अ एक दलदली इलाका है, राइट, जो कि वेजिटेशन के ग्रो के लिए मैंग्रोव फॉरेस्ट मिलती है यहाँ पर, रॉयल बंगाल टाइगर मिलता है यहाँ पर, राइट. नाउ दिस मेजर लैंडफॉर्म्स, माउंटेन्स, वोल्केनोस, वैलीज, प्लेन्स. अब वोल्केनोस इरप्ट हो रहा है, उससे हमारा जैसे महाराष्ट्र बना है प्लेटोज पर, बेसाल्ट प्लेटो पे लोकेटेड है महाराष्ट्र, राइट. बहुत लैक्स ऑफ ईयर्स अगो दिस वोल्केनिक इरप्शन से जो इग्नियस रॉक सॉलिडिफाइड हो गई, कूल डाउन हो गई, तो वो फिर एक प्लेटो रीजन बना दी. यू कैन सी दैट द कैनियंस, आइलैंड्स, आइलैंड्स इज ऑल्सो द फॉर्म ऑफ लैंडफॉर्म्स.
रिवर्स, ओशियंस, लेक्स, हिल्स, वाटरफॉल्स, बे, प्लेटो, केव्स, पेनिनसुला. अब पेनिनसुला क्या है? इंडिया इज अ पेनिनसुलर कंट्री. लाइक लुक एट द वेस्टर्न साइड पे अरेबियन सी है, साउथ में इंडियन ओशियन है, ईस्ट में बे ऑफ बंगाल है. इंडिया जो हमारा कंट्री है, तीन तरफ से, तीन साइड से वाटर से घिरा हुआ है, सी से घिरा हुआ है. ऊपर नॉर्थन रीजन में हमारे लैंड है, यहाँ पर चाइना है, पाकिस्तान है, नेपाल है. तो दोज पीस ऑफ लैंड सराउंडेड बाय थ्री साइड फ्रॉम द बाय द वाटर एंड वन साइड फ्रॉम द लैंड इज कॉल्ड द पेनिनसुलर कंट्री. सो आवर कंट्री इज अ पेनिनसुलर कंट्री. नाउ वी विल सी, बिफोर गोइंग फॉरवर्ड आई वुड सजेस्ट यू कि प्लीज गो थ्रू द दिस चैप्टर थर्ड. आपको बुक रीडिंग जरूरी है, इससे आपके कॉन्सेप्ट, आप इस वीडियो को देखने के बाद या वीडियो को देखने से पहले आप पढ़ सकते हो, राइट. उसके बाद वापस से इस वीडियो को दोबारा देख लीजिए. आपको चैप्टर पूरा पढ़ना जरूरी है. वेदरिंग, अब वेदरिंग है क्या, राइट. वेदरिंग मैंने बताया कि इस चैप्टर में हम वेदरिंग भी पढ़ेंगे. वेदरिंग मीन्स द वीकनिंग और रिमूवल ऑफ अ रॉक्स, वीकनिंग ऑफ अ पार्टिकल्स ऑफ रॉक और ब्रेकिंग ऑफ द रॉक्स इज कॉल्ड वेदरिंग. फॉर एग्जाम्पल वेदरिंग कैसे होता है, फॉर एग्जाम्पल एक मैदानी इलाका है, द वन अ ग्राउंड सरफेस एंड ड्यू टू द ट्रेमेंडस एयर इज फ्लोइंग, तेजी से हवा चलती है, तो क्या होता है, द पार्टिकल्स ऑफ द रॉक्स मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. बारिश आ रही है ड्यू टू हैवी रेनफॉल, द माउंटेन रीजन पे जो भी मड्स वगैरह है, जो भी रॉक्स वगैरह है, दे स्लाइड एंड कम टू द फुट हिल्स ऑफ द माउंटेन्स. तो वेदरिंग मीन्स द रिमूविंग और ब्रेकिंग ऑफ द रॉक्स पार्टिकल्स. देर आर द थ्री टाइप्स ऑफ वेदरिंग, मैकेनिकल वेदरिंग, केमिकल वेदरिंग एंड बायोलॉजिकल वेदरिंग. दीज आर द एजेंट्स. अब मैकेनिकल वेदरिंग मतलब नेचुरल, फिजिकल वेदरिंग कैसे होती है, केमिकल वेदरिंग दैट वी विल सी इन दिस चैप्टर. उससे पहले बता दूं कि यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, जैसे कि मैंने बताया कि प्राइमरी एंड सेकेंडरी वेव क्यों होती है, सॉरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी लैंडफॉर्म्स कैसे बनते हैं, लाइक कॉन्टिनेंट एंड माउंटेन, बिकॉज ऑफ द इंटरनल मूवमेंट. कॉन्टिनेंट्स, माउंटेन्स, प्लेटो, प्लेन्स, ये इंटरनल मूवमेंट से बन रहे हैं. एंड दीज एंड बिकॉज ऑफ द एक्सटर्नल प्रोसेसेस लाइक वेदरिंग, इरोशन. अब इरोशन क्या है, ये रॉक्स तो मूव हो रही है, ये रॉक्स तो टू वीकनिंग. एक्चुअल मीनिंग ऑफ वेदरिंग इज द रिमूविंग और वीकनिंग ऑफ रॉक्स पार्टिकल इज कॉल्ड वेदरिंग. अब इरोशन ड्यू टू वेरियस एजेंट्स लाइक वाटर, एयर, ग्लेशियर मूव अवे दिस इरोडेड पार्टिकल्स, दिस इज कॉल्ड इरोशन. ट्रांसपोर्टेशन एक जगह से दूसरी जगह ले जा रहे हैं, और जैसे कि मैंने बताया कि हिमालय से बहुत सारी रिवर निकल रही है, लाइक और वो अपने साथ तेजी से कई स्ट्रेट से गुजरते हुए मड्स पार्टिकल, लोडेड पार्टिकल डिपॉजिट कर रही है एट द माउथ ऑफ द बे ऑफ बंगाल. तो वहाँ पे सारे लोड मटेरियल डिपॉजिट होकर डेल्टा बन रहा है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन है, जैसे मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, यहाँ पर मैंने आपको दिखाया ना, यहाँ पे यहाँ पे ये हिमालय रिवर से सारी रिवर्स निकल रही है, करीब उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल से होते हुए इतना लंबा डिस्टेंस कवर करके अपने साथ सैंड, बहुत सारे लोडेड मटेरियल ला रही है और सुंदरबन माउथ ऑफ बे ऑफ बंगाल पे छोड़ रही है, तो डेल्टा रीजन बन रहा है. सो दिस इज डिपॉजिट, दे डिपॉजिट द लोडेड मटेरियल. कौन डिपॉजिट कर रहा है, दिस रिवर्स. अब नाउ यू कैन सी द इमेजेस ऑफ दैट एक्सफोलिएशन ऑफ डोम शेप्ड हिल. अब एक्सफोलिएशन की मीनिंग क्या है, एक्सफोलिएशन मीन्स यू कैन ऑब्जर्व दैट के जो आउटर पार्ट्स ऑफ दिस माउंटेन ना वो निकल रही है, राइट. ये मैकेनिकल वेदरिंग का एग्जाम्पल है. एक्सफोलिएशन मीन्स द रिमूविंग ऑफ द आउटर लेयर, रिमूविंग ऑफ आउटर लेयर इज नोन एज एक्सफोलिएशन प्रोसेस. सो दिस इज ड्यू टू द मैकेनिकल वेदरिंग. अब मैकेनिकल वेदरिंग कैसे होती है वो मैं आपको बताता हूँ. पहले इमेज देख लेते हैं. ब्लॉक डिसइंटीग्रेशन, ये भी मैकेनिकल वेदरिंग हो रहा है. शैटरिंग मैकेनिकल वेदरिंग. अब कैसे होता है देखते हैं हम. अब यहाँ पर कुछ केमिकल वेदरिंग का एग्जाम्पल है, ऑक्सीडेशन, देन केमिकल वेदरिंग, सॉल्ट वेदरिंग, बायोलॉजिकल वेदरिंग, ये हम सारे डिटेल में देखेंगे, राइट. तो अब मैकेनिकल वेदरिंग समझने के लिए यू कैन इजिली अंडरस्टैंड, टेक अ वन अनियन, एक प्याज लो आप, उसे छिलो, राइट. वेन वी लेयर, वेन वी रिमूव द ईच लेयर, हम जितना लेयर रिमूव करते जाएंगे वो छोटा होता जाएगा. तो सिमिलर मैनर में माउंटेन और मैकेनिकल वेदरिंग भी होता है. दैट इज एंड रिमूविंग ऑफ द आउटर लेयर ऑफ द माउंटेन्स इज नोन एज एक्सफोलिएशन, राइट. अब ये क्यों हो रहा है, द एक्सपोर्ट पार्ट ऑफ द रॉक्स हीट मोर, जो बाहरी सरफेस है माउंटेन का वो हीट सन रेज डायरेक्टली उस पर ओवरहेड कर रही है, तो जिसकी वजह से वो हीट वहाँ पे ज़्यादा है.
तो क्या हो रहा, वाइल द इनर पार्ट इज कंपेरेटिवली कूलर एज अ रिजल्ट द आउटर एंड आउटर लेयर ऑफ द रॉक्स फॉल अपार्ट फ्रॉम द मेन रॉक्स, दिस कॉल्ड द एक्सफोलिएशन ऑफ द रॉक। इसकी वजह से आउटर पार्ट निकल जा रहा है और इनर पार्ट रह जा रहा है। क्यों क्या? क्योंकि टेम्परेचर डिफरेंस हो रहा, डायरोनल टेम्परेचर में टेंशन क्रिएट हो रहा बिटवीन द पार्टिकल्स ऑफ द रॉक्स। नाउ मैकेनिकल वेदरिंग मेनली ऑकर्स बिकॉज ऑफ द फॉलोइंग रीजंस: टेम्परेचर, फ्रॉस्ट, क्रिस्टल ग्लो, क्रिस्टल ग्रोथ, रिलीज ऑफ प्रेशर, वाटर। टेम्परेचर में जैसे मैंने बताया कि आउटर सरफेस जो पार्टिकल्स ऑफ रॉक्स हैं, तो वो आउटर सरफेस में जो भी पार्ट्स रहेगा माउंटेन्स का, तो ड्यू टू द हीट दे द आउटर पार्ट हैव द हाई टेम्परेचर। यू कैन सी दैट ड्यू टू द सच कंटिन्यूअस कॉन्ट्रैक्टिंग एंड एक्सपांडिंग द मिनरल्स इन द रॉक्स एक्सपांड बिकॉज ऑफ द हीट एंड कॉन्ट्रैक्ट। व्हेन द टेम्परेचर डिक्रीजेस ड्यू टू सच कंटिन्यूअस कॉन्ट्रैक्टिंग एंड एक्सपांडिंग टेंशन डेवलप इन द रॉक्स पार्टिकल एंड ईच मिनरल रिएक्ट डिफरेंटली टू द टेम्परेचर। जो बाहर ज़्यादा टेम्परेचर है वाइल द इनर सर्फिस में रॉक्स के टेम्परेचर लो है, तो आउटर सर्फिस क्या हो रहा, एक्सपांड हो रहा, जबकि इनर सर्फेस रॉक्स का इनर पार्टिकल है वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहे। ड्यू टू दिस टेंशन इज डेवलप इन द रॉक्स एंड आउटर पार्ट्स और इनर पार्ट, जो आउटर रॉक है और इनर रॉक में एक क्रैक्स डेवलप से हो रहे हैं, राइट। दिस क्रैक्स डेवलप इन द रॉक्स एंड दे ब्रेक, तो जिसकी वजह से आउटर सर्फेस एक्सफोलिएट हो जा रहा है, रिमूव हो जा रहा है, राइट। इन एरियाज वेयर द डायरोनल रेंज ऑफ टेम्परेचर इज हायर, weathering this type is common in the hot desert. Generally ये जो hot इलाकों में जब जहाँ पे diurnal temperature means जैसे कि desert area हमारा जो राजस्थान है वहाँ पर दिन में temperature बहुत high रहता है और जबकि रात में तेज़ी से decline हो जाता है, 50% का difference हो जाता है कि रात में 40 above degree celsius है तो दिन में below 20 degree रहेगा। So this happen in these areas hot region. अब frost क्या है? We know the volume of the water increases when it freezes. जब अगर पानी बर्फ बन जाता है तो उसका volume increase हो रहा है, right? So where the temperature drops below 0 degree Celsius for the quite some time, the water accumulate in the cracks. अब temperature difference, temperature एक तो नहीं रहेगा, कभी बढ़ेगा घटेगा, तो उससे क्या हो रहा, that freezes water melt and that water accumulate in the cracks and crevices in the rocks freezes. अब क्या हो रहा है, इट्स वॉल्यूम इंक्रीजेस, दिस लीड टू द टेंशन इन द रॉक्स। अब उससे क्या हो रहा है कि टेंशन डेवलप हो रहा रॉक्स में एंड दे शैटर। वी कैन सी द इमेज सी इज अ यस शैटरिंग। तो इससे देखिए ये ठंडी इलाकों में बर्फी मतलब कोल्ड रीजन में लाइक जम्मू कश्मीर और ग्लेशियर रीजन में यहाँ पर होता है कि द विंड इज water is accumulated in the cracks and they freezes, its volume increases se kya ho raha hai ki tension develop ho raha aur some parts outer part remove away, to shattering ho raha hai, some parts usse to alag tukda ho ke alag ho ja raha hai. Similarly samudri ilakon mein in sea areas crystal growth kaise hota hai, when this alkaline water jo salty water rehta hai wo rocks mein dissolve ho jata hai aur jab temperature badhta hai तो वो पानी जो वेपर दैट वाटर इज कन्वर्टेड इनटू वाटर वेपर, पानी भाप बन के उड़ जाता है एंड दैट क्रिस्टल इज रिमेन इन द रॉकी क्रैक्स ऑफ द रॉक्स, राइट। रॉकी रीजन में रॉक के जो गड़े वगैरह रहते हैं वहाँ पे रह जाता है एंड दिस क्रिस्टल ऑक्युपाई मोर स्पेस, दिस कॉज टेंशन इन द रॉक्स एंड होल्स आर फॉर्म इन द रॉक्स, इट लुक्स लाइक अ हनीकॉम, यू कैन सी दैट। अब इन सम एरियाज एक्सपीरियंस मोर रेनफॉल, जैसे कि हमारे जो मोस्टली रेनफॉल एरियाज है समुद्री इलाके और मॉनसून ड्राम चिरापुंजी मेघालय वगैरह में नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में बहुत ज़्यादा बारिश होती है। इन सच एरिया सोकिंग ऑफ रॉक्स वाटर ऑल्सो काउजेज वेदरिंग ऑफ सम रॉक्स लाइक सैंड स्टोन कॉन्ग्लोमरेट, दिस रॉक्स आर फॉर्म बिकॉज ऑफ द प्रेशर ऑन द एग्लोमरेशन ऑफ सैंड पार्टिकल्स। एग्लोमरेशन मतलब जमा हो जाते हैं सैंड पार्टिकल एक जगह एंड मड ऑल्सो मेक सैंड पार्टिकल्स कम टूगेदर एंड वेन वाटर पेनेट्रेट सच रॉक्स द पार्टिकल गेट लूज एंड सेपरेट फ्रॉम द मेन रॉक। और जब पानी सोख जाता है जज्ब एब्सॉर्ब हो जाता है तो मेन जो रॉक और सैंड पार्टिकल्स अलग हो जाते हैं, दिस इज कॉल्ड द ग्रैनुलर वेदरिंग। ग्रैनुलर मतलब दाने की तरह एंड समटाइम बोथ द टेम्परेचर एंड वाटर आर रिस्पॉन्सिबल फॉर वेदरिंग। डिफरेंस इन द टेम्परेचर काउज कॉन्ट्रैक्शन एंड एक्सपांशन वाइडनिंग द जॉइंट्स और क्रैक्स इन द रॉक्स और ड्यू टू
कभी कभी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर और बहुत ज़्यादा वाटर से, बारिश से भी क्रैक्स डेवलप हो रहा है. तो वाटर एक्यूमुलेट्स इन सच जॉइंट्स और क्रैक्स एंड बिग होल्स ऑफ रॉक सेपरेट फ्रॉम ईच अदर. दिस इज कॉल्ड ब्लॉक डिसइंटीग्रेशन दैट वी ऑलरेडी सीन इन फिगर 3.1. एंड नाउ वी हैव ऑलरेडी सीन द मैकेनिकल वेदरिंग. अब आ जाते हैं केमिकल वेदरिंग की तरफ. नाउ कार्बोनेशन क्या है? When carbonation means the rain water travels through the atmosphere before reaching the ground. Carbon dioxide in the air gets mixed in the water in this process and dilute carbonic because rain water coming to the surface. Rain water जमीन पे आने से पहले हवा में जो carbon dioxide है, they mix with the this rain water and then क्या बनता है? Dilute carbonic acid gets formed. जो carbonic acid बन रहा है. So material like limestone get easily dissolved in such acids. For example, water plus carbon dioxide, yani ki H2O, water means H2O plus carbon dioxide. To kya banega? Carbonic acid, H2CO3. Ab isse kya ho raha hai ki jab carbonic acid that you have seen na, carbonic acid jab fall ho raha hai, to some minerals in the rock get dissolved in water and limestone is formed due to chemical precipitation between water and alkalis. Iske natije mein लाइमस्टोन इज फॉर्म. एट वट गांव दरिया इन अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट, हमारे जो अहमदनगर हमारा जो नियरली डिस्ट्रिक्ट है नासिक से, लाइमस्टोन गेट्स प्रेसिपिटेटेड केमिकली, अंडरगोस केमिकल वेदरिंग अगेन एंड सिमिलरली बिकॉज ऑफ सॉल्यूशन अल्कलीज इन द रॉक्स डिसॉल्व एंड मेक देम ब्रिटल. सो वो रॉक्स को ब्रिटल बना देते हैं, चूरा चूरा कर देते हैं. नाउ नेक्स्ट प्रोसेस है केमिकल वेदरिंग में ऑक्सीडेशन. ऑक्सीडेशन मीन्स, सिंपल ऑक्सीडेशन को समझाने के लिए बता दूं, द रॉक्स में रिएक्ट विद द आयरन और एनी मिनरल. दैट मिनरल कंसिस्ट लाइक आयरन, आयरन इज ए मिनरल ऑल्सो, आयरन मतलब लोहा. इसको समझने के लिए सबसे पहले आप ले लो नेल्स वगैरह, नेल्स मतलब खिल्ले या कोई लोहे की बारीक पीसेस आप एक वेट क्लोथ में, एक गीले कपड़े में बांध के रख दो. दूसरे दिन आप खोलोगे, यू कैन सी द रेडिश कलर अप्लाइड ऑन दैट नेल्स. वो खिल्ले पर, उस स्क्रू पर आपको जंग लगा हुआ दिखेगा. दिस इज अ प्रोसेस ऑफ ऑक्सीडेशन. अब ये क्या है? दिस प्रोसेस ऑकर्स इन द रॉक्स विच हैव आयरन प्रेजेंट इन देम, बिकॉज मोस्टली द हमारी जो रॉक्स में आयरन भी होता है. एंड द आयरन इन द रॉक्स कम्स इन कॉन्टेक्ट विथ वाटर एंड केमिकल रिएक्शन टेक प्लेस बिटवीन आयरन एंड ऑक्सीजन, हेंस अ रेडिश कलर्ड लेयर फॉर्म ऑन द रॉक्स. दिस इज कॉल्ड अ रस्ट. रस्ट मतलब जंग. वेन यू गेट द नेल्स इन द, जैसे मैंने जो एग्जाम्पल दिया वही दिया हुआ. अब नाउ बायोलॉजिकल वेदरिंग क्या है? आपको ध्यान रखना है कि वेदरिंग क्या है. वेदरिंग मीन्स द रिमूविंग और सॉरी वीकनिंग और ब्रेकिंग ऑफ रॉक्स पार्टिकल, राइट? ये आपको चीज़ ध्यान रखना है. आपने देखा होगा कि बहुत सारे फोर्ट एरियाज में, यानी किलों पर और आपकी बिल्डिंग के भी आप देखो, या कहीं भी आप बिल्डिंग पर या दीवारों पर पेड़ उग जाते हैं, पौधे उग जाते हैं, पत्ता उग जाता है ना. ये क्यों होता है? बिसाइड्स मैकेनिकल एंड केमिकल वेदरिंग, बायोलॉजिकल, जैसे अगर कोई हम कोई खा रहे हैं, कोई चीज़ बीज खा रहे हैं, अगर हमने कोई क्रैक्स है दीवार में हमारी बिल्डिंग की, वहाँ पे चला गया, तो हम देखेंगे कुछ महीनों बाद वहाँ पर एक पत्ते, एक पौधा उग जाता है. दिस इज कॉल्ड द, वो क्योंकि जो रॉक्स है वो केमिकल दैट्स बायोलॉजिकली दैट नेचुरली दैट सीड ग्रो एंड दे रिसीव द सनशाइन वाटर एंड प्लांट इजिली ग्रो देयर. Have you visited any fort? Have you seen trees growing on their minarets? You must have seen pieces of rocks getting separated. So, because of the roots of the trees, as the roots grow bigger, they create a tension in the rocks and start breaking them. You can see this is a biological weathering. Mostly, जब पुराने मंदिर है या religious places है, जहाँ पर किसी का या पुरानी building है, आप देखोगे आपने शहर में, तो वहाँ पर आपको ऐसे structure मिलेगी. ये biological weathering है. और इसके अलावा एंट्स मेक्स लार्ज एंट हिल्स, रैट्स, माइट्स, रैबिट्स एंड अदर वर्म्स एंड इंसेक्ट्स मेक अ बोरोज इन द ग्राउंड. जो चूहे हैं, चूटिया है, खरगोश है, ये जमीन में छेद बनाते हैं, जिसकी वजह से दैट इज द बायोलॉजिकल वेदरिंग होता है. यू कैन सी द लाइचन बायोलॉजिकल वेदरिंग. अब नाउ कम टू द मास मूवमेंट. मास मूवमेंट क्या है? एक्चुअली द मास मूवमेंट the weathered particle from a conical heap at the foothill. जब एक पहाड़ से, जब एक सैंड स्टोन में बताया कि बहुत सारे weathering, removing and breaking of rocks आ रहे हैं, right? वो ऊपर से नीचे आ रहे हैं. That is when weathered particles move down due to gravity.
alone, the process is called mass movement. You can see here. This is the definition of mass movement. And mass movement occur in a two ways. In a rapid on steeper slopes, while it is slower on a gentle slope. स्टीपर मतलब बहुत ज्यादा जो ढलान है पहाड़ी इलाकों पर वो तेजी से मास मूवमेंट होता है, उसको रैपिड मास मूवमेंट बोलते हैं। एंड व्हाट इज अ जेंटल, जहाँ पे फ्लैट सरफेस हो, जैसे कि हमने देखा कि ब्लॉक माउंटेन फ्लैट सरफेस रहता है, वाइज फोल्ड माउंटेन खड़ा खड़ा कोनिकल शेप में रहता है, राइट। तो रैपिड मास मूवमेंट जनरली हमारे, देखो आप जनरली बरसात के मौसम में ड्यूरिंग द रेनी सीजन यू कैन हियर द न्यूज। अभी आपको न्यूज, अभी इस साल न्यूज में आई, जनरली अगस्त में न्यूज आती है कि दैट व्हेन द हेवी रेनफॉल ऑकर इन द उत्तराखंड रीजन, हमारा जो उत्तराखंड राज्य है, स्टेट है उत्तराखंड, यूपी और स्पेशली महाराष्ट्र में पुणे वगैरह, पुणे जो पहाड़ी इलाका है, तो लैंडस्लाइड वगैरह होता है। लैंडस्लाइड क्यों होता है? ड्यू टू रैपिड मास मूवमेंट। अभी क्यों हो रहा है? क्योंकि पहाड़ों पर से तेजी से, पहाड़ों पर से जो रॉक्स है उसमें वाटर पार्टिकल्स एब्सॉर्ब होते जा रहे हैं, अब वो एक जगह जमा होते जा रहे हैं। व्हेन दे क्रिएट अ टेंशन, When they untolerate it, जब उसको बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, तो तेजी से that mass means parts of rocks collide and slide and move to the downhill, down region. तेजी से आते हैं, that is the mass. And you can see the probability of this event is more in the region having humid climate and steeper slopes. A thick layer of weathered materials forms on the slope. When it rains in such areas, the rainwater penetrates weathered. A thick layer of weathered materials forms on the slope. When it rains in such areas, the rainwater penetrates. Rainwater just होती है, जमा होते रहते हैं. And the weathered materials and their weight increases. And the weathered materials move very rapidly and come down the slope. For example, mudslide at the Malin village of Pune district sometime. हमारे जो पूना डिस्ट्रिक्ट में, उसमें मलिन विलेज के पास mudslide हुआ. Sometime the weathered materials do not move downward but sink in setu. Where they are, this is called the slumping. See the, look at this figure 3.10. There is 3.10. Yes, this is slumping. वहाँ पे जमा रहते हैं। Now slower mass movement in a dry climate and gentle slope, mass movement occurs slowly. While soil creeps is common phenomenon in such areas. The small layer of soil accumulate because of the movement of soil. This is called solidification. तो यू मस्ट नो द आपको याद, यू मस्ट कीप रिमेंबर दैट दिस लैंडस्लाइड ऑकर ड्यूरिंग द सॉरी थ्रू द रैपिड मूवमेंट, राइट, इट इज नॉट अ स्लो मूवमेंट। अब लास्ट टॉपिक है इरोशन, लाइक वेदरिंग एंड मास मूवमेंट, इरोशन इज ऑल्सो एन एक्सटर्नल प्रोसेस। एक्सटर्नल इरोशन कैसे हो रहा है, मतलब दैट वेदर मटेरियल को कैसे एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है, ड्यू टू दिस रीजन विंड, रनिंग वाटर, ग्लेशियर, सी वाटर, ग्राउंड वाटर, दे काउज अ इरोशन। सो वी विल सी द स्टडी ऑफ स्टडी द एजेंट्स ऑफ इरोशन एंड लैंडफॉर्म प्रोड्यूस बाय देम इन द नेक्स्ट चैप्टर। सो उसके बारे में वैली, वी शेप वैली, यू शेप्ड वैलीज, डेल्टा, ये हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। उसके अलावा दिस इज द वेदरिंग प्रोसेस, मैकेनिकल वेदरिंग, मीन्स दिस चार्ट इज समराइज द होल चैप्टर, मैकेनिकल वेदरिंग, केमिकल वेदरिंग एंड बायोलॉजिकल वेदरिंग। मैकेनिकल वेदरिंग इज ग्रैनुलर वेदरिंग, ब्लॉक डिसइंटीग्रेशन, एक्सपोलेशन, दिस इज अ टाइप। केमिकल वेदरिंग हो रही है कार्बोनेशन से, सोल्यूशन, ऑक्सीडेशन। एंड बायोलॉजिकल वेदरिंग बाय लिविंग ऑर्गेनिज्म, रूट्स ऑफ ट्रीज एंड ह्यूमन एनिमल्स, एल्गीज एक्सेट्रा। सो आई होप यू लाइक, आई होप यू अंडरस्टैंड this concept or what is the weathering, erosion, chemical, mechanical and biological weathering. So if you understand this concept, do share our video to more and more students, so more and more students will be benefited.